मजदूरों के लिए क्या कुछ व्यवस्था है, क्या कुछ व्यवस्था है, उसके बारे में थोड़ा बता दें। रेल हेड के ऊपर जो पहले मेडिकल वैन हमारे लिए आती थी, वो 1 साल से बिल्कुल बंद है, बिल्कुल नहीं आ रही है, बिल्कुल भी सुविधा नहीं है। जो कोविड का इतना बुरा हाल है इस टाइम, हम लोग जो काम कर रहे हैं हमारे लिए बिल्कुल सुविधा नहीं है। मास्क सैनिटाइजर की बिल्कुल सुविधा नहीं है यहाँ पे। और यहाँ पे जो मिट्टी है गुबार है, प्लेटी के ऊपर भी बुरा हाल है। यहाँ पे जैसे भी साधन निकलते हैं ऐसे इतना बुरा हाल हो जाता है। प्लेटी का भी काम ढंग से नहीं हुआ, अभी 1 साल से पेंडिंग पड़ा है। तो आप इसके लिए क्या कुछ अधिकारियों से या अपने अफसरों से कोई मांग की है इसके बारे में? मांग तो हम हर समय के टाइम पे मांग करते रहते हैं, पर यहाँ पे अभी कोई सुनवाई नहीं हो रही। हमारे साल से कोई बिल्कुल भी कोई सुनवाई नहीं कर रहे हैं यहाँ पे। जो मेडिकल वैन आ रही थी वो पहले 1 महीने में 1 या 2 बार आती थी, वो भी बिल्कुल फिलहाल बंद है, बिल्कुल भी। क्या आपका कोई स्वास्थ्य बीमा किया गया है इसके दौरान भी, जो आप इस महामारी में काम कर रहे हो? पीछे तो था, पिछली बार तो हमारे जो पासवान साहब थे उन्होंने भेजा था अभी जो 20 लाख का बीमा है कोविड के बारे के अंदर। अब इस वक्त कोई बीमा नहीं है इस टाइम, कोई भी नहीं। तो आप इस बारे में क्या मांग करते हो? हम मांग करते हैं कि हमारी जल्द से जल्द सुनवाई हो। जो कोविड के बारे में जो हम भी एक हेल्थ वर्कर के जैसे काम कर रहे हैं, तो देश में अन्न पहुँचा रहे हैं हमारे वर्कर, इसलिए हमें भी बीमा है। हमारे बच्चों की स्वास्थ्य के लिए हम यहाँ पे काम करके जाते हैं, हमारे बच्चों के लिए भी दिक्कत है, तो हमें भी तो बीमा मिलना चाहिए। तो सरकार से हम ये रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारे बीमा हमारे लेबर के लिए हर एक आदमी को जल्द से जल्द मुहैया करवाई जाए।